बहुत पुरानी बात है। किसी रेगिस्तान इलाके में एक पहाड़ था, एकदम पथरीला। उसके ढलान पर घास का एक तिनका तक नहीं उगता था। न ही कोई जानवर, कोई पक्षी या कीड़ा मकोड़ा वहां रहता था। सूरज की गर्मी में पहाड़ तपता था और ठंडी हवा के झोंकों से ठिठुरता था। वो केवल बारिश की बूंदें और सर्दियों की बर्फ ही छू पाता था। वहां और कुछ महसूस करने को था ही नहीं। पहाड़ दिन रात टकटकी लगाए आसमान में आते जाते बादलों को देखता रहता और रात को दूर दराज स्थित अनगिनत तारों को देखता था। उस वीरान रेगिस्तान में देखने के लिए और कुछ था ही नहीं। लेकिन एक दिन पहाड़ पर एक नन्ही चिड़िया आई। कुछ देर तक उसने पहाड़ के ऊपर चक्कर काटा, फिर आराम करने के लिए उस पहाड़ के ऊपर आकर बैठ गई। पहाड़ चकरा गया, क्योंकि आज तक आसमान से ऐसी कोई भी चीज उसके पास नहीं आई थी। कौन हो तुम? तुम्हारा नाम क्या है? मैं चिड़िया हूँ। मेरा नाम खुशी है। मैं दूर देश से आई हूँ, जहाँ चारों ओर हरियाली है। हर वसंत के मौसम में मैं हवा में ऊंची उड़ानें भरती हूँ। मैं अपना घोंसला बनाने, अंडे सेने और बच्चों को बड़ा करने के लिए एक उपयुक्त स्थान चुनती हूँ। यहाँ कुछ देर आराम करने के बाद मैं अपनी खोज पर निकल जाऊंगी। मैंने तुम्हारे जैसी किसी चिड़िया को पहले कभी नहीं देखा। क्या तुम्हारा यहाँ से जाना जरूरी है? तुम यहाँ पर नहीं रह सकती हो? खुशी ने सिर हिलाया। चिड़िया जिंदा जीव होती हैं। उन्हें जिंदा रहने के लिए भोजन और पानी चाहिए होता है। यहाँ पर तो खाने के लिए कुछ भी नहीं होगा और ना ही यहाँ कोई झरना है जिसे मैं पानी पी सकूं। अगर तुम यहाँ रुक नहीं सकती तो और किसी दिन वापस तो आओगी। मुझे दूर दूर तक जाना होता है और बीच बीच में आराम लेने के लिए मैं अनेक पहाड़ों पर रुकती हूँ। पर आज तक किसी पहाड़ ने मेरे आने जाने की कोई परवाह नहीं की। इसीलिए मैं तुम्हारे पास दोबारा अवश्य लौटना चाहती हूँ। लेकिन ऐसा मैं बसंत में अपना घोंसला बनाने से पहले ही कर पाऊंगी, क्योंकि तुम खाने और पानी से बहुत दूर हो। इसलिए मैं यहाँ केवल कुछ घंटे ही ठहर पाऊंगी। मैंने तुम्हारी जैसी किसी चिड़िया को पहले कभी नहीं देखा, पर अगर तुम कुछ घंटों के लिए भी वापस आओगी तो तुम्हें देखकर मुझे बहुत खुशी होगी। हाँ, एक बात और है जिसे तुम्हें समझना चाहिए। पहाड़ हमेशा हमेशा के लिए होते हैं, पर चिड़ियों के साथ ऐसा नहीं है। मैं अगर हर वसंत तुमसे मिलने आऊं तो भी मैं कुछ ही बार आ पाऊंगी। चिड़ियों की उम्र लंबी नहीं होती। जब तुम्हारा आना बंद हो जाएगा तो मुझे बहुत दुख होगा, लेकिन अभी जाने के बाद अगर तुम वापस नहीं आई तो मुझे और भी ज्यादा दुख होगा। खुशी पहाड़ की एक ओट में चुपचाप बैठी रही। फिर वो एक मधुर गाना गाने लगी। पहाड़ के जीवन का ये पहला संगीत था। गाना खत्म करने के बाद खुशी ने कहा, मेरे आने जाने की आज तक किसी भी पहाड़ ने परवाह नहीं की। इसीलिए मैं तुमसे एक वादा करती हूँ। अपनी बाकी जिंदगी के हर बसंत में मैं तुमसे मिलने आऊंगी। मैं तुम्हारे ऊपर उड़ूंगी और तुम्हें अपना गीत सुनाऊंगी। लेकिन मैं केवल कुछ ही सालों तक जिंदा रहूंगी। इसीलिए मैं अपनी एक बेटी का नाम खुशी रखूंगी और उसे तुम तक पहुंचने का रास्ता बताऊंगी। मेरी बेटी भी अपनी एक बेटी का नाम खुशी रखेगी। हर खुशी अपनी बेटी का नाम खुशी रखेगी। कितने ही बरस क्यों ना बीते, तुमसे मिलने के लिए हमेशा हमेशा एक नन्ही मित्र जरूर आएगी। वो तुम्हारे ऊपर उड़ेगी और तुम्हें एक मधुर गीत सुनाएगी। काश तुम यहाँ हमेशा के लिए रह पाती, पर मैं इस बात पर खुश हूँ कि तुम वापस आओगी। अब मुझे जाना है, क्योंकि जहाँ मुझे खाना और पानी मिलेगा वो जगह यहाँ से बहुत दूर है। अच्छा, तो अगले साल तक के लिए अलविदा। और वो उड़ गई। पहाड़ उसे दूर तक देखता रहा, जब तक वो उसकी आंखों से ओझल नहीं हो गई। उसके बाद साल दर साल हर बसंत के मौसम में एक छोटी चिड़िया पहाड़ पर गीत गाती हुई आती। मेरा नाम खुशी है और मैं तुमसे मिलने आई हूँ। कुछ घंटे वो पहाड़ के ऊपर उड़ती या उसकी एक चट्टान पर सुस्ताती और मधुर गीत गाती। चिड़िया के आने पर पहाड़ हर बार वही सवाल दोहराता। क्या कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे तुम यहाँ सदा के लिए रुक सको? लेकिन हर बार खुशी उसे कहती, नहीं, पर मैं अगले साल वापस आऊंगी। हर बरस पहाड़ बेसब्री से खुशी के आने का इंतजार करता। हर बरस खुशी का चला जाना पहाड़ के लिए और मुश्किल होता रहा। इसी प्रकार 99 बसंत आए और गए। 100वें बसंत पर जब खुशी के जाने का वक्त आया तो पहाड़ ने फिर से पूछा, क्या कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे तुम सदा के लिए यहाँ रह सको? नहीं, पर मैं अगले साल वापस आऊंगी।
पहाड़ ने खुशी को आसमान में विलीन होते हुए देखा और अचानक उसका दिल टूट गया। सख्त पत्थर फट गया और पहाड़ के अंदर से आंसुओं की धार झरने जैसी बहने लगी। अगले बसंत एक नन्ही चिड़िया गीत गाते हुए आई। मैं खुशी हूँ और तुमसे मिलने आई हूँ। इस बार पहाड़ ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बस रोता रहा, यह सोचकर कि चिड़िया जल्द ही चली जाएगी और फिर लंबे महीनों बाद ही वापस आएगी। खुशी पहाड़ की एक चट्टान पर बैठकर उसके बहते हुए आंसुओं को देखती रही। फिर वो पहाड़ के ऊपर उड़ी और हमेशा की तरह गीत गाने लगी। उसके जाते समय पहाड़ बहुत ज्यादा आंसू बहा रहा था। मैं अगले साल वापस आऊंगी, खुशी हल्के स्वर में कहकर उड़ गई। अगले बसंत जब खुशी लौटी तो उसकी चोंच में एक बीज था। पहाड़ अभी भी आंसुओं की धार बहा रहा था। खुशी ने झरने के पास एक चट्टान की झिरी में उस बीज को सावधानी से दबा दिया, जिससे कि बीज को नमी मिलती रहे। फिर खुशी पहाड़ के ऊपर उड़ी और उसे अपना मधुर गीत सुनाया। लेकिन पहाड़ अपने दुख के कारण कुछ बोल नहीं पाया। यह देख खुशी एक बार फिर उड़ चली। इस घटना के चंद हफ्तों बाद ही चट्टान की झिरी में छुपे बीज का कल्ला फूटा और उसने अपनी छोटी जड़ों को नीचे की ओर फैलाना शुरू किया। पत्थर को तोड़ते तोड़ते धीरे धीरे छोटे छोटे झिरियों में जड़ें फैलने लगी और भीगे पत्थरों से जड़ों को पोषण तत्व मिलने पर बीच में से एक नन्हे पौधे ने अपना सिर उठाया। पत्तों की हरी हरी उंगलियां प्रकाश की ओर बढ़ने लगी, लेकिन पहाड़ अभी भी गहरे दुख में डूबा था। उसकी आंखें अभी भी आंसुओं से भरी थी, इसीलिए छोटे से उस पौधे को वह देख नहीं पाया। अगले बसंत खुशी अपनी चोंच में एक और बीज लाई। उसके अगले बसंत एक और। वह एक एक बीज को झरने के पास चट्टान की किसी झीरी में छिपाती और पहाड़ को अपना मधुर गीत सुनाती, लेकिन पहाड़ वह बस रोता ही रहता। इसी तरह समय बीतता गया और नए पौधों की जड़ों ने पास के सख्त पत्थरों को पिघलाया। पत्थरों के चूरे से मिट्टी बनती गई और कहीं कहीं पर काई भी दिखाई देने लगी। झरने के आसपास कई प्रकार की घासें और छोटे मोटे फूल खिलने लगे। हवा के झोंकों से आए नन्हे कीड़े मकोड़ों ने पत्तों के बीच अपनी उछल कूद शुरू कर दी। धीरे धीरे करके पहले बीज की जड़ें चट्टानों को घेरा और गहरा भेदते हुए पहाड़ के कलेजे तक पहुंच गई। जमीन के ऊपर बीज से निकला पौधा एक बड़ा पेड़ बन रहा था। आखिरकार पहाड़ को जड़ों के उगने का एहसास हुआ। पहाड़ का दुख छटने लगा और उसे आसपास हो रही इस बदलाव का एहसास होने लगा। इतनी अद्भुत चीजें उसने पहले नहीं देखी थी। अब उसके दुख के आंसू खुशी के आंसुओं में बदल गए। हर साल खुशी वापस आती और अपने साथ एक नया बीज लाती। हर साल पहाड़ की चट्टानों से नए झरने कलकल करते बहते। इससे जमीन पेड़ पौधों से हरी भरी हो गई। जब पहाड़ का रोना बंद हो गया तो वह फिर पूछने लगा, क्या कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे तुम सदा के लिए यहाँ रह सको? पर खुशी ने वही उत्तर दिया, नहीं, पर मैं अगले साल वापस आऊंगी। साल बीतते गए। झरने के पानी ने पहाड़ के आसपास के समतल इलाके को भी उर्वर और उपजाऊ बनाया। अब वहां चारों ओर दूर दूर तक बस हरियाली नजर आ रही थी। अब वहां दूर दूर से जानवर आने लगे। पहाड़ यह सब देखकर बहुत खुश था, लेकिन अभी भी वह खुशी को याद करता था। अगले बसंत जब खुशी आई तो उसकी चोंच में बीज नहीं बल्कि एक छोटी सी टहनी थी। वो सीधे सबसे ऊंचे पेड़ तक उड़ी, वही पेड़ जो सबसे पहले बीज से पनपा था। उसने टहनी को एक डाल पर रखा। वो वहीं पर अपना घोंसला बनाने वाली थी। वह गाने लगी, मैं खुशी हूँ और मैं यहाँ रहने आई हूँ। पहाड़ यह देखकर बहुत खुश हुआ। आखिरकार उसे वह छोटी चिड़िया मिल ही गई थी।